वेलकम फ्रेंड्स, सेल्फ अध्ययन पर टाइपिंग ट्यूटोरियल में आज हम टाइपिंग टेस्ट के बारे में सीखेंगे। नॉर्मली हम पहले सारी चीज़ें कंप्लीट कर चुके हैं। टाइपिंग टेस्ट ही हमारा फाइनल चैप्टर्स है जिसमें हम अपनी फाइनल स्पीड्स देखेंगे। 2 मिनट, 5 मिनट, बहुत सारे टाइमिंग इंटरवल है। हम एग्जाम्पल के लिए 2 मिनट के टाइपिंग टेस्ट को करके देखेंगे और बहुत सारे यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट हैं। आगे हम टेक्स्ट को ऐड कराना भी देखेंगे। अगर हमें इनसे अलग कोई टेक्स्ट ऐड कराना हो, हम एक एग्जाम्पल में पहला यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट करके देखते हैं। इसमें सारी चीज़ें मिक्सअप होंगी जैसे हमने प्रैक्टिस की थी सभी कीज़ के बारे में, चाहे वो कैपिटल लेटर हो, कोमा हो, सेमीकोलन हो, फुल स्टॉप हो। उसी के बेस पर आपको ये कंप्लीट करना है। मैंने यहाँ पर 2 मिनट का एग्जाम्पल लेके किया है। आप 2 मिनट के बाद 5 मिनट, 10 मिनट, इन सभी को आप कंप्लीट कर सकते हैं। और फाइनल स्पीड आपकी होनी चाहिए 40 से 50 वर्ड पर मिनट के बीच। बिल्कुल आपको अब स्पीड लानी है टाइपिंग टेस्ट में 40 से 50। आपको टारगेट रखना है 40 से 50, तभी आपकी स्पीड निकल पाएगी। और एक्यूरेसी आपको 90% से ऊपर रखना है। यहाँ आप देखेंगे 96% एक्यूरेसी है और स्पीड है 56 वर्ड पर मिनट। तो आपको भी कोशिश करनी है कि आपकी स्पीड 40 वर्ड पर मिनट से ऊपर आए। रिव्यू विजार्ड से आप अपनी कीज़ की प्रैक्टिस कर सकते हैं। जिस कीज़ में आपको डाउट्स है, फिंगर्स आपकी सेट नहीं हो पा रही, उसको प्रैक्टिस करेंगे। यहाँ पर एक और हम एग्जांपल करेंगे। आप टाइमिंग अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। मैं आपको 2 मिनट का एक टाइपिंग टेस्ट डिफ़िकल्ट पीपल का, जो कि थोड़ा हार्ड है, अगर आप फर्स्ट टाइम करेंगे तो होपफुली आपकी स्पीड अभी 20 से ज़्यादा नहीं आएगी, 20 से 25। तो आपको प्रैक्टिस करना है यहाँ पर, क्योंकि कैपिटल फॉर्म में है, आपको कोमास का ध्यान रखना है। कैपिटल फॉर्म में है तो आपकी स्पीड कम होने के चांसेस हैं, और कोमा अगर मिस्टेक हो जाता है तो वहाँ आपकी स्पीड कम हो जाती है, एक्यूरेसी भी वहाँ पर कम हो जाएगी। तो आपको ध्यान रखना है। मैंने 2 मिनट का एक एग्जाम्पल लेके इसको कंप्लीट कर रहा हूँ। उसको आपको 10 मिनट्स का भी करना है। पहले आप स्टार्टिंग में 2-2 मिनट के कीजिए, फिर 5-5 मिनट के, फिर 10-10 मिनट के, क्योंकि यही आपका फाइनल चैप्टर है। यहीं से आपकी स्पीड ग्रो अप करेगी। और ये हमारा लास्ट वीडियो है टाइपिंग के लिए। तो आपको टाइपिंग खुद से प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस एक्सरसाइज जो अवेलेबल है, 57 वर्ड पर मिनट हमारा यहाँ पे आया है 97% एक्यूरेसी के साथ। तो ये चीज़ आपको भी ध्यान रखनी है, एक्यूरेसी का ध्यान रखना है, और अपनी नेट स्पीड को 40 से 50 वर्ड का टारगेट लेके चलना है। तो डिफरेंट आप टाइपिंग देख सकते हैं यहाँ पर, आप उन्हें यूज़ कर सकते हैं। रिव्यू में आप किस कीज़ पर सेट करना चाहें, अपनी मर्जी से भी यहाँ पर कीज़ चेक कर सकते हैं। स्टैट में आप चेक कर सकते हैं कि आपकी स्पीड क्या रही है पिछले सीरीज़ के अंदर। जो भी आपने टाइपिंग की है, आप देखेंगे 40 से ऊपर ही है सारी स्पीड्स। सेटिंग कर सकते हैं साउंड ऑफ रखते हुए, वर्ड पर मिनट रखना है। साइज़ आप बड़ा छोटा अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। और ये सारी सेटिंग्स है हमारी इन्फो से रिलेटेड। तो टाइपिंग टेस्ट ही आपको करना है। मैं अब आपको ऐड कराना बताता हूँ। ऐड कराने के लिए हमें जाना होगा ब्राउज़र पर और यहाँ पर लिखना होगा टाइपिंग स्टोरी इन इंग्लिश। आपको बहुत सारे लिंक दिखाई देंगे। आप किसी भी लिंक पे जब क्लिक करेंगे तो वहाँ आपको स्टोरी दिखाई देगी। उस स्टोरी को आपको ओपन करना है। जैसे यहाँ पर मैंने एक लिंक को ओपन किया और जो स्टोरी मुझे दिखाई देगी मैं उसको यहाँ से सिलेक्ट करके कॉपी कर लूँगा। कॉपी करने के बाद विंडो आर की प्रेस करते हुए मैं नोटपैड खोल के यहाँ पर इसे पेस्ट कर दूँगा और इसे सेव कर दूँगा जिस लोकेशन पर मुझे यहाँ से यूज़ करना है। जैसे डेस्कटॉप पर स्टोरी 1 से मैंने इसे सेव कर दिया है। डेस्कटॉप पर सेव करने के बाद मैं इसे बंद करते हुए ऐड ऑप्शन पे जाऊंगा और यहाँ से लुक इन से डेस्कटॉप को चुनूंगा और जो मेरी स्टोरी थी वो यहाँ से इसे ओपन कर लूँगा। आप देखेंगे ये कस्टम स्टोरी हमारी ऐड हो चुकी है और मैं इसको अपने अकॉर्डिंग अब यूज़ कर सकता हूँ। तो एग्जांपल के लिए मैं कुछ लाइंस यहाँ पर टाइप करके आपको बता देता हूँ। आप ब्राउज़र से कितनी भी स्टोरी आप कॉपी पेस्ट कर सकते हैं और यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो प्रैक्टिस के लिए यहाँ पर कमी नहीं है। आप मल्टीपल टाइप की स्टोरी न्यूज़पेपर से रिलेटेड नोटपैड में लिख के आप उसको यहाँ पर अपनी टाइपिंग स्पीड को चेक कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें आप टाइपिंग मास्टर में इजीली कर पाएंगे। तो ये सॉफ्टवेयर बेस्ट सॉफ्टवेयर है टाइपिंग के लिए। आपकी स्पीड डेफिनेटली 40 से 50 वर्ड पर मिनट आएगी। इस पूरे सीरीज़ को करने के बाद 18 वीडियो में मैंने आपको पूरा ट्यूटोरियल बताया है और मेरी भी जो नॉर्मल स्पीड है वो
45 से 50 के बीच है। तो देख सकते हैं यहाँ पर स्पीड 54 वर्ड पर मिनट शो हो रही है, एक्यूरेसी 97% है। तो होपफुली आपको अब पूरा कंसेप्ट समझ आ चुका है टाइपिंग का, और ऑल द बेस्ट फॉर टाइपिंग।